बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं एक ऐसे टॉपिक के ऊपर आपको आगाही दूंगा जो अमूमन जो है ना बीमारी नहीं समझा जाता। हालांकि ये बीमारी है और इसको बाकी बीमारियों की तरह प्रॉपर जो है ना इसकी इन्वेस्टिगेशन भी होनी चाहिए और इसकी प्रॉपर ट्रीटमेंट भी होनी चाहिए। वो है खराटे लेना। खराटे लेने का मैं आज आपको बताऊंगा कि किस तरह इसके बचा जा सकता है और इसकी हम डायग्नोसिस कैसे करते हैं और इसका इलाज कैसे करते हैं और घर के अंदर इलाज कैसे करते हैं। मेरी अमूमन कोशिश ये होती है कि मैं अपने नाजरीन को वो जो है ना चीज़ें बताऊं जो वो घर के अंदर अप्लाई कर सकें, ताकि हमारी वीडियो देख के उसको घर के अंदर अप्लाई कर सकें। अदरवाइज जो पेचीदा मसाइल हैं उसके लिए ज़ाहिर बात है डॉक्टर को विजिट करना पड़ता है और उसका ट्रीटमेंट उसी हिसाब से होता है, वो आप घर बैठे नहीं कर सकते। तो ये खराटे एक ऐसी बीमारी है जिसके अंदर इसका मैं आपको जो है ना एहतियात और इसकी इलाज बताऊंगा। अच्छा, अब ये खराटे जो है ना स्नोरिंग हम इसको बोलते हैं। ये स्नोरिंग यूजुअली ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया एक ऐसी बीमारी होती है जिसमें सांस लेने में तकलीफ की वजह से जो है ना नींद पूरी नहीं होती और स्नोरिंग उसका एक पार्ट है। इसमें होता है कि ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया के अंदर खराटे होते हैं, सांस में रुकावट होती है, या बंदा मुंह खोल के सांस ले रहा होता है, या सांस में वक्फे लेता है, या बेचैन सी नींद आती है, नींद उसको प्रॉपर नहीं आती। थोड़ी सी नींद की उसके बाद सांस फूलने लग गया, फिर से उसकी जो है ना जाग होगी, एक बेचैनी सी होती है जो एक डीप स्लीप होती है वो उसको नहीं आती। सम टाइम तो बच्चों के अंदर अगर हम बात करें तो वो बच्चे जो है ना बेड वेटिंग कर देते हैं, बिस्तर के अंदर पेशाब करते हैं। इवन के ये इतना शदीद किस्म की बीमारी है कि सम टाइम जो है ना बड़े भी जो है ना वो नींद के अंदर जो है ना पेशाब कर देते हैं। अब इसमें होता ये है कि कुछ जब ये ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया की बीमारी होती है तो दिन के अंदर भी बंदे का जो है ना कुछ अलामात ऐसी होती हैं कि वो चिड़चिड़ापन होगा, उसको सुबह सुबह उठेगा तो उसके सर में दर्द होगा, नफसियाती मसाइल का शिकार होगा, काम पे जाएगा तो काम के ऊपर तवज्जो नहीं होगी। तो इस तरीके से जो है ना ये एक बीमारी प्रेजेंट करती है। अच्छा, खराटों को अमूमन जो है ना लोग बीमारी नहीं लेते, जिसकी वजह से वो ना तो उसकी इन्वेस्टिगेशन करवाते हैं ना ही उसकी ट्रीटमेंट करवाते हैं। हालांकि ये इतनी खतरनाक है कि आप पिछले दिनों जो है ना मैंने एक न्यूज़ देखी कि एक खातून ने कोर्ट में जाकर जो है ना वो केस कर दिया कि मैं अपने खावंद के खराटों की वजह से जो है ना वो बहुत ज़्यादा परेशान हूँ। ये इतना बड़ा सोशल डिलेमा है। अच्छा, हालांकि इसकी बहुत सारे ऐसे कंपोनेंट्स हैं जो हम घर में बैठ के इसका जो है ना वो इलाज कर सकते हैं। तो जो ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया होता है उसके लिए हमें ये होता है कि हम एक टेस्ट करते हैं जिसको हम स्लीप स्टडी कहते हैं। स्लीप स्टडी के अंदर होता ये है कि सर से लेके पाँव तक हम मुख्तलिफ एरियाज के ऊपर कुछ लीड्स लगा देते हैं और ओवरनाइट वो लीड्स लगी रहती हैं। सुबह उठ के हम उसकी वोल्टेज और उसकी जो है ना वो चेक करते हैं। वो कुछ फेस के ऊपर लगानी पड़ती हैं, कुछ जिस्म के ऊपर, बॉडी के ऊपर, टांगों के ऊपर लीड्स लगानी पड़ती हैं। तो ये एक जो है ना इसका एक पैटर्न है। अब हम टिपिकली जो है ना बात करेंगे इसकी अगर स्नोरिंग की बात करें तो इसकी जो है ना बच्चों के अंदर हम मैं पहले बता दूं आपको कि टॉन्सिल्स की वजह से और एडिनाइड्स की वजह से जो है ना बच्चों के अंदर स्नोरिंग होती है, खराटे लेते हैं। तो उसका सिंपल हल ये कि उसकी हम फिर सर्जरी एडवाइज करते हैं। फिर वो जब सर्जरी हो जाती है तो उसका एयरवे जो है ना वो क्लियर हो जाता है। इसके अलावा जो है इसकी एक और जो वजह होती है, जिस तरह कुछ स्ट्रक्चरल चेंजेस होती हैं, मिसाल का डाउन सिंड्रोम का पेशेंट है या कोई ऐसा पेशेंट जिसके जो है थोड़ी छोटी है, या फिर जो दांत हैं वो बाहर को निकले हुए हैं, या कुछ ऐसे सिंड्रोम्स होते हैं जिनके अंदर मुंह की और नाक की जो स्ट्रक्चरल पोजीशन है वो चेंज होती है। तो इस ऐसी कंडीशन के अंदर भी जो है ना ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया और स्नोरिंग के जो है ना कॉम्प्लिकेशंस ज़्यादा होती हैं। अब मैं आपको ये बताऊंगा कि घर के अंदर बैठ के इस बीमारी से कैसे छुटकारा पाया जा सकता है। अच्छा, ये एक जो बीमारी है ये खराटे लेने वाली, ये जो मोटे होते हैं, मोटापे वाले बंदे होते हैं, चाहे बच्चे हों या बड़े हों, उनके अंदर ज़्यादा होती है। तो ज़ाहिर बात है जब मोटापा इसकी एक वजह है तो हम फिर मोटापे को कम करते हैं। मोटापे को कम करने के लिए दो ही तरीके, मुख्तलिफ तरीके हैं। उनमें सबसे पहले है कि डाइट को कंट्रोल करना है और एक्सरसाइज करनी है।
अच्छा, अगर कोई बंदा सिगरेट नोशी कर रहा है तो इस कंडीशन के अंदर जो है ना सिगरेट से जो है ना वो बचाव बहुत ज़रूरी है। और अगर कोई बंदा सिडेटिव ले रहा है, कोई ऐसी दवाइयाँ ले रहा है जो सुकून वाली दवाइयाँ हैं, या कोई बंदा जो है ना वो अल्कोहल ले रहा है, तो उसको इससे जो है ना अवॉइड करना पड़ेगा। इसके अलावा जो है ना दिन भर जो है पानी का ज़्यादा इस्तेमाल करना चाहिए, ताकि हमारे जो एयरवेज हैं वो क्लियर रहने चाहिए। इसके अलावा जो गरारे करें और नाक के अंदर भी पानी डालें, नाक के भी गरारे करें, और कोशिश करें कि नींद जो है ना वो मुकर्ररा वक्त के ऊपर करें, मतलब एक टाइम टेबल बना लें, उसी हिसाब से करें, तो उससे फिर ये बचत हो सकती है। इसके अलावा जो है ना कुछ ऐसी एलर्जेंस हैं जो एलर्जी काज करती हैं चीज़ें, उनसे बचा जाए, जो एलर्जन काज करती हैं उनसे बचा जाए, वजन की कमी की जाए, और कुछ मुंह और नाक की वर्जिश होती है, मुंह खोल के लंबे लंबे सांस लेना, तो उस तरह जो है ना एरोबिक हम उसको एक्सरसाइज करते हैं, वो 15 मिनट की जो है ना एरोबिक एक्सरसाइज करनी चाहिए। इसके अलावा जो है स्विमिंग करनी चाहिए, साइकिलिंग करनी चाहिए, और तेज तेज चलना चाहिए। ये कुछ वर्जिशें हैं, और योगा जो है ना वो करना चाहिए। ये कुछ चीज़ें हैं जो आप घर में बैठ के कर सकते हैं। इसके अलावा जो है ना स्लीप पोजीशन वो बहुत इंपॉर्टेंट है इस कंडीशन के अंदर। अगर आप सीधे लेटेंगे तो टंग फॉल के चांसेस हैं, जिसकी वजह से स्नोरिंग और ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया और ज़्यादा बढ़ेगा। तो इसके लिए पोजीशन यूजुअली हम साइड पे लिटाते हैं, चाहे बच्चा हो या बड़ा हो। अच्छा, साइड पे लिटाने के लिए हम किस चीज़ की हेल्प ले सकते हैं कि पीछे कमर के पीछे तकिया रख दें, या अगर बच्चा है तो उसके पीछे जो है ना हम अमूमन जो तकिया रख देते हैं, या फिर टेनिस बॉल जो है ना वो हम एक पैक बना के वो उसके पीछे रख देते हैं, या उसकी जो बुनियान है या इस तरह के उसके अंदर रख देते हैं, या ट्राउज़र के अंदर रख देते हैं, ताकि उसकी पोजीशन चेंज ना, वो पोजीशन लेटरली रहे, एक साइड के अंदर जो है ना वो रहे। अच्छा, इसके अलावा जो है अगर बहुत ज़्यादा मसला है सांस का, तो उसके अंदर जो है ना वो सी पैप थेरापी होती है, वो भी हम कर सकते हैं। अच्छा, कुछ होममेड चीज़ें होती हैं जो घर के अंदर जो है ना इस्तेमाल की जा सकती हैं, उनसे भी जो है ना ये ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया और स्नोरिंग से बचा जा सकता है। जैसा कि कैमोमाइल जो है ना एक फूल है, उसके जो है ना उसकी पत्तू से जो है ना उसके पत्तियों से जो है ना वो चाय बना के उसको इस्तेमाल किया जा सकता है। पेपरमेंट की जो है ना वो इस्तेमाल कर सकते हैं, और वेलेरियन रूट्स जो है ना इनको गर्म करके उसका जो पानी है वो भी इस्तेमाल किया जा सकता है, जो चांदा इस्तेमाल किया जा सकता है। इसके अलावा जो अगर दवाइयों की हम बात करें तो नेज़ल कंजेशन को कम करने के लिए नेज़ल स्टीरॉयड के जो है ना नेज़ल स्प्रे वो हम इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि नेज़ल कंजेशन कम होगी तो एयरवे क्लियर होगा और सांस लेने में आसानी होगी। इसके अलावा जो है ना हम दवाइयों की अगर हम बात करें तो और कुछ मेडिसिन है जो हम इस कंडीशन के अंदर इस्तेमाल करवा सकते हैं। तो ये कुछ घर के अंदर जो करने वाले चीज़ें थी वो मैंने आपको बताई कि इन तरीक़ों से आप स्नोरिंग से और ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया से बच सकते हैं। तो और एक ये जो एक बहुत बड़ा सोशल डायलेमा है, इससे भी निजात मिल सकती है। थैंक यू वेरी मच। अब मैं आपको यही रिक्वेस्ट करूँगा कि आप हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, और बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा।